मेरा नाम शमसुल हासिम है, रिटायर्ड इंजीनियर हूँ। अगर सांस लेने में बहुत प्रॉब्लम है, सीढ़ी नहीं चढ़ पाते, खूब सांस फूल जाती है, जरा दूर भी चल नहीं पाते, सांस फूल जाती है और खर्राटा बहुत आता है। अगर मशीन की अगर सो जाए तो घबराहट उठ जाते हैं। अगर कहीं से जाना भूल गए तो 2 बोतल रात भर पानी पी जाना पड़ता है। जैसा कि आपने देखा कि मिसेस शमसुल मोहसिन जी इनका इलाज अभी कुछ दिन से चल रहा है, लेकिन थोड़ी सी दिक्कत है कि बीच में ब्रेकअप किया और इनको खर्राटे की मेन समस्या थी और उसी समस्या से जुड़ी हुई इनकी सांस की समस्या भी है। और इनका जो चेकअप किया गया उसमें जो स्लीप स्टडी एक होती है उसमें करने में जो ग्रेडिंग होती है हमारी सबसे टॉप ग्रेड में इनका स्लीप अपनिया था और स्लीप होने के कारण ये सारी समस्या हो रही है। और इसका जो इलाज है, खासकर इनको थायराइड भी साथ में थी और थोड़ा लीवर भी कमजोर था, उनका हार्ट की भी प्रॉब्लम है, बीपी भी हाई स्टेप पे है और शुगर भी हाई है। तो सारी समस्याओं की जो जड़ है वो खर्राटे हैं। तो कभी भी खर्राटे को हल्के में न लें, क्योंकि ये खर्राटे केवल खर्राटे ही नहीं होते, ये आपकी बॉडी का हाई ब्लड प्रेशर कर सकता है, आपके शुगर को बढ़ा सकता है और आपके हार्ट को भी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। कभी कभी ब्रेन में भी ये प्रॉब्लम कर सकता है, ब्रेन स्ट्रोक की समस्या हो सकती है। कभी कभी आपको व्हीकल एक्सीडेंट का भी कारण बन सकता है। तो खर्राटे में हल्के में लेना हो सकता है जानलेवा भी साबित हो। तो आप कोशिश करें कि जब भी खर्राटे आए और काफी खतरनाक खर्राटे हैं जिसमें एक सांस आपकी रुक रही है और अगल बगल सोने वालों को भी डिस्टर्बेंस हो रहा है, तो आप इस खर्राटे की जांच कराएं, जिससे आप अपनी समस्या के साथ साथ दूसरे के अगल बगल लोगों को, फैमिली मेंबर्स को भी प्रोटेक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद।